एक छोटी सी बकरी सड़क पार कर रही थी। वह मासूमियत से इधर उधर देख रही थी। तभी अचानक एक तेज रफ्तार ट्रक उसकी ओर बढ़ता हुआ दिखाई दिया। पल भर में सब कुछ खत्म हो सकता था, लेकिन तभी आसमान से एक परी ने यह दृश्य देखा। परी ने अपने जादुई डंडे से हवा में एक चमकदार लकीर खींची और बकरी को पंख दे दी। देखते ही देखते बकरी के नन्हे कंधों से सुनहरे पंख निकल आए और वह हवा में उड़ने लगी। ट्रक उसके नीचे से गुजर गया, लेकिन बकरी आकाश में झूल रही थी, हैरान मगर सुरक्षित। परी मुस्कुराई और बोली, हर जीवन अनमोल है। फिर उसने बकरी को बादलों के बीच एक जादुई बगीचे में उतार दिया, जहां और भी जानवर सुरक्षित और खुशहाल रहते थे। बकरी अब सिर्फ जमीन पर नहीं, आसमान में भी आजादी से जी सकती थी।